अब इससे ज्यादा ना पूछना, क्या करोगे सब जानकर, मुझे इसीलिए पसंद हैं ये बेजुबान जानवर। मैं शून्य का एकांत हूं, एकांत की उदासी हूं, हूं मोह से विरक्त, मैं पाताल का निवासी हूं। ना द्वेष है ना क्लेश है, कुछ भी ना मुझ में शेष है, हाथों में रक्त रंग है, हर वार में प्रलय है, मरघट पे लगते ध्यान से शांत मन और हृदय है, मैं किसी को मारता नहीं पर सबका मरना तय है। मैं भी तुम्हारे जैसा ही इस महाकथा का पात्र हूँ, जो आया है सो जाएगा, मैं तो निमित्त मात्र हूँ, अच्छा बुरा या सही गलत ये सब तुम्हारे तर्क हैं, ये तुमने जोड़े हैं नियम, मुझको न पड़ता फर्क है, होना जो उसके बाद था अब कुछ न होना बाकी है, मानव को दानव में बदलने को बस एक क्षण बाकी है, उस एक क्षण के बाद अब लगता कि सब ही छलावा है, करना ना इसके बाद कुछ ना किए का ही पछतावा है, बस एक प्रहार और सारे युद्ध समाप्त हो जाएंगे, मृत्यु ही अंतिम सत्य है, सब मोक्ष को प्राप्त हो जाएंगे, अब इससे ज्यादा ना पूछना, क्या करोगे सब जानकर, मुझे इसीलिए पसंद हैं ये बेजुबान जानवर। न मुझसे इनको आस है, इनका तो बस प्रयास है कि ऐसा कोई ढूंढ लें जिसके लिए ये खास हैं, जो इनसे करता प्रेम है उसके लिए है मेरी धारणा, वो आदमी भी अच्छा ही होगा, उसको नहीं है मारना, वरना ये तुम्हारी दुनिया कलंक है अभिशाप है, मुझसे नहीं समझना क्या पुण्य है क्या पाप है, जब ना समझ था तब मुझे कहां तुमने संभलने दिया, अब ये जीवन उसी का है जिसने मुझे ना ढलने दिया, अब कोई झिझक या प्रश्न नहीं, करना है जो भी कार्य है, इस कथा का एकलव्य मैं और वो मेरे द्रोणाचार्य हैं, तुम सोचोगे कि क्यों भला मैं करता कुछ ऐसा हूँ, है संवेदना तो मुझ में भी, मैं भी तुम्हारे जैसा हूँ, हाँ जब किसी दिन कहीं तुम मेरा रहस्य जानोगे, पाताल ही मुक्ति धाम है ये बात तुम भी मानोगे, तब तलक जीवन में व्यस्त रहो ये सोचकर कि बहुत समय है, मैं किसी को भी मारता नहीं, मैं तो बस जरिया हूँ, पर सबका मरना तय है।